भाई कोल्ड कॉफी बनाई जा रही है, क्या लिया जा रहा है भैया सबसे पहले? ये दूध है। ये दूध है इतना गाढ़ा, मतलब क्या क्रीम वगैरह है क्या इसके अंदर? नहीं, ये सिर्फ दूध है, दूध है। जमा हुआ है क्या फ्रीजर के हाँ अंदर? अच्छा, तो भाई ये देख सकते हो आप, ये दूध के ब्लॉक्स डाले जा रहे हैं क्योंकि फ्रीजर के कारण दूध जमा हुआ है एकदम फ्रेश। ये देखो भाई साहब, कितने ग्लास बनेगी भैया इसके अंदर? 15 ग्लास बनेगी एक बार में। बहुत ही फेमस यहाँ पे कोल्ड कॉफी वगैरह बनाई जाती है। तो भैया ने सबसे पहले दूध ले लिया था, उसके साथ कॉफी डाली जा रही है, चीनी डाल दी है भैया ने। ये लग रही है भाई बल्क कॉफी, ये चेक करो आप। भैया दिन में कितनी कॉफी लगा देते हो? आइडिया नहीं है, गिन ही नहीं पाते उतनी कॉफी लगा देते हो। क्या बात है। कोल्ड कॉफी कंप्लीट हो चुकी है, जिसे जग पे निकाला जा रहा है। ये देखो आप, ये देखो अभी और इसमें मिलाना है क्या? कुछ एक्स्ट्रा निकाल रहे हो? अच्छा, ऊपर क्रीम आ जाती है इसलिए इसको एक्स्ट्रा बाहर से निकाल रहे हो आप। अच्छा जी, क्योंकि क्रीम भर जाती है इसकी वजह से एक्स्ट्रा भी हमने निकाल लिया इसमें। ये हो चुकी भाई हमारी कॉफ़ी कंप्लीट। ये चेक करो आप, आधी निकालने के बाद भी जग भरा हुआ है क्योंकि उसमें क्रीम आ जाती है, इसकी वजह से भैया ने उससे पहले ही आधी कर लिया था। ये देखो भैया, क्या बात है भाई साहब। ये हो चुकी कॉफ़ी कंप्लीट। अब इसमें से 15 कप यहाँ पे कॉफ़ी लगाई जाएगी। प्राइस क्या है भैया? 99 90 ना, 90 रुपए की प्राइस है इसकी। और इसमें आइसक्रीम वगैरह जो डालते हैं उसका क्या सीन रहता है? वो ओनली 90 रुपीज़। वो भी उसमें भी 90 रुपीज़ इंक्लूड है वो? अच्छा, तो ये देखो भाई, ये लग रही है बहुत बेहतरीन कॉफ़ी हमारे लिए। ये चेक करो आप, ये देखो भाई। तो भाई ये पहले कॉफ़ी के कप्स भर दिए गए हैं। अब ये क्या किया जाएगा? इसके अंदर आइसक्रीम डाली जाएगी। तो भाई ये कॉफ़ी के कप लग चुके हैं, इसके अंदर आइसक्रीम डाली जाएगी। अच्छा जी, तो ये डाली जा रही है इसके अंदर चॉकलेट आइसक्रीम। तो कोई भी आइसक्रीम आप डलवा सकते हो। 90 रुपए के अंदर आपकी यहाँ पे कोल्ड कॉफ़ी बन के रेडी हो जाएगी। आप वेनिला चॉकलेट 2 आइसक्रीम का ऑप्शन है, वो डलवा के आप ले सकते हो कोल्ड कॉफ़ी। क्या बढ़िया प्रेजेंटेशन है भैया की। ये चेक करें आप भैया, किसी को उदयपुर में पीने आना तो कहाँ पे आना पड़ेगा? ये लोकेशन क्या है यहाँ की? इसकी लोकेशन बता सकते हो आप पूरी मुझे डिटेल में? अच्छा जी, साईं सागर के नाम से आप यहाँ पे आ सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन सी कोल्ड कॉफ़ी बनाई जाती है। आइसक्रीम डालने के बाद भैया ने चोको चिप्स डाल दी है और भाई चॉकलेट सिरप डाला जा रहा है। ये देखिए क्या बात है भाई, बहुत ही अल्टीमेट। ये देखो भैया, रेडी है भैया? चलिए भाई अपने लिए लगवाते हैं, टेस्ट करते हैं, आपको बताते हैं कि साईं सागर की कोल्ड कॉफ़ी कैसी है। भाई ये आ चुकी है हमारी यहाँ की बहुत ही बढ़िया सी कोल्ड कॉफ़ी। आइए ट्राई करते हैं और एक बार भैया से लोकेशन ले लेते हैं, कहाँ पे आना है। भैया कहाँ पे आना है पीने के लिए? एक बार लोकेशन जरा बता दीजिए। फतेहसागर बम्बैया बाजार, शॉप नंबर 31। शॉप का नाम है साईं सागर। ठीक है, आइए जी टेस्ट करते हैं, आपको बताते हैं कैसा है। तो भाई आगे भाई बहुत बढ़िया सी कोल्ड कॉफ़ी, आइए टेस्ट करते हैं। इसमें आइसक्रीम डाल के दिए भैया ने, चॉकलेट आइसक्रीम है। आइए टेस्ट करते हैं, आपको बताते हैं कैसी है ये। जो स्टार्टिंग में आपने दूध की जो ब्लॉक्स देखे ना, दूध जमने के कारण फ्रीजर में रखा रहता है तो ब्लॉक्स जम जाते हैं उसके, इसलिए कॉफ़ी भी काफ़ी ज़्यादा चिल्ड है। भाई टेस्ट करते हैं 90 रुपए के अंदर, काफ़ी बढ़िया क्वांटिटी दी है। बहुत बढ़िया टेस्ट है, बहुत ही अल्टीमेट टेस्ट है। आप भी आ सकते हैं फतेहसागर लेक के जस्ट अपोजिट साइड में। मैं खड़ा हूँ, मेरे पीछे आपको लेक दिख रही होगी। जस्ट अपोजिट साइड में आप देखेंगे तो ये है साईं सागर। आ जाइए, चेकआउट करिए, बहुत ही बढ़िया सी कॉफ़ी बनाते हैं, मज़ा आ जाएगा पीकर आपको। देखो